मैं हूं आईएनएस विक्रांत। 23 साल में बना भारत का स्वदेशी शेर। 76% पार्ट्स इंडियन हैं, 40 फाइटर जेट्स मेरी ताकत। भारत का चलता फिरता एयरबेस हूं मैं आईएनएस विक्रमादित्य 2013 में इंडिया नेवी में शामिल हुआ। रशिया ने छोड़ा, इंडिया ने अपनाया। 30 फाइटर जेट्स लेकर चलता हूं, इंडिया का समुद्री किला हूं। मैं आईएनएस अरिघात 2024 में नौसेना में शामिल हुआ। न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन, न्यूक्लियर मिसाइलों से लैस, महीनों तक समंदर की गहराई में छिपा रह सकता हूं। मैं आईएनएस विराट, ब्रिटेन ने बनाया, भारत ने खरीदा। 30 साल तक देश की सेवा की, 2017 में रिटायर हुआ। लोहे में बदल गया पर भारत के दिल में आज भी जिंदा हूँ।